हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका माय फार्मा टिप्स यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में ब्रोजिट एलएस सिरप के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले। ब्रोजिट एलएस सिरप का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी में किया जाता है। आइए इस सिरप के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं। ये कैसे काम करता है, क्या इस्तेमाल होता है, इसका क्या साइड इफेक्ट है, इस सिरप का सही डोज कितना है। इस सिरप से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। एलेंबिक फार्मास्यूटिकल का ये 100 ml का सिरप आपको किसी मेडिकल स्टोर पर 87 यानी 87 रुपये में आसानी से मिल जाएगा। बात करते हैं इसमें मौजूद कंटेंट के बारे में। ब्रोजिट एलएस सिरप में लियोसाल्बुटामॉल सल्फेट 0.5 mg, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड IP 15 mg, गाइफेंसियन IP 50 mg ये कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद लियोसाल्बुटामॉल सल्फेट का उपयोग अस्थमा, दमा और कॉर्निक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर की समस्या में किया जाता है और एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड का इस्तेमाल खांसी से जुड़े समस्या में किया जाता है। गाइफेंसियन का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी में किया जाता है। बात करते हैं इस ड्रॉप के यूजेस के बारे में। इसे किन किन समस्याओं में यूज कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल अस्थमा, दमा से जुड़ी खांसी की समस्या में किया जाता है। इसका इस्तेमाल बलगम वाली खांसी में भी किया जाता है। इसे गले में दर्द की समस्या हो, खांसी से फेफड़ों में दर्द की समस्या हो, श्वसन नलिका में कसाव, छाती में कफ जमा होने की समस्या, इन सभी समस्याओं में आप इस सिरप का यूज कर सकते हैं। बात करते हैं इसके डोसेस के बारे में। आप अपनी समस्या बताकर इसका डोज अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से पूछ लें। इसे हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करें। 2 से 5 साल के बच्चे ये 5 ml दिन में 2 बार ले सकते हैं। 5 से 12 साल के बच्चे इस सिरप को 10 ml दिन में 2 बार ले सकते हैं। वयस्क व्यक्ति यानी एडल्ट ये सिरप 10 ml दिन में 2 से 3 बार भी ले सकते हैं। बात करते हैं इसके इस्तेमाल से होने वाले दुष्प्रभाव के बारे में। यदि आपको इस सिरप में मौजूद किसी कंटेंट से एलर्जी है तो आपको बताए गए कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि आपको बताए गए कुछ साइड इफेक्ट महसूस हो तब तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इसके इस्तेमाल से दस्त, अपचन, उल्टी, खुजली, सिर दर्द ये कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। प्रिकॉशन, इसे यूज करते समय सावधानियां। इस सिरप को इस्तेमाल करने से पहले इसे अच्छी तरह से शेक करें और बाद में यूज करें। अगर आप पहले से कोई अन्य सिरप इस्तेमाल कर रहे हो तो इसकी सूचना अपने डॉक्टर को जरूर दें। गर्भवती महिलाएं और स्तनपान करने वाली महिलाएं इस सिरप यूज करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। अगर आपको इस सिरप के इस्तेमाल से कोई साइड इफेक्ट होता है या फिर आपको इस सिरप में मौजूद किसी कंटेंट से एलर्जी है तो आप इसका यूज करना बंद कर दें। दोस्तों, इस सिरप के इस्तेमाल के पहले या इस्तेमाल के बाद अल्कोहल का प्रयोग न करें, इससे आपकी स्थिति बिगड़ सकती है। अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और माय फार्मा टिप्स यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसिन न्यूज मिलते रहेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।